वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अच्छा, हमारे पास एक मोबाइल है ये इन्फिनिक्स का, ठीक है। ये स्मार्ट 5 स्मार्ट 6 मोबाइल है, 657 बी मॉडल। इसके अंदर साउंड का प्रॉब्लम है, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, देखिए साउंड की वॉइस नहीं आ रही है। इसे हम चेक करेंगे, ठीक हो गया। तो सबसे पहले हम इसको नीचे वाला रिंग चार्जिंग फ्लेक्स जो सी है उसे भी हमने चेंज किया है। देखिए चार्जिंग फ्लेक्स भी चेंज किए हमने, ठीक हो गया। रिंगर भी न्यू लगाया इसके ऊपर हमने, तो साउंड फिर भी नहीं आ रहा है। तो हम इसे टेस्ट करेंगे पहले। ये हम इसका डायग्राम निकालते हैं यहाँ पर। ठीक है, रिंगर के 2 पॉइंट है, ठीक है, प्लस और माइनस पे हम रीडिंग चेक करेंगे। वोल्टेज क्या है, वोल्टेज आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं इसके ऊपर, ठीक है। वोल्टेज देखते हैं वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। जी ठीक है, दोनों पॉइंट पे वोल्टेज नहीं आ रहे हैं। और पहले भी ये देखें यहाँ पर कली लगी हुई है, इन्होंने इंस्टॉल किया है। जिस शॉप पर पहले गया था तो रिंगर का प्रॉब्लम नहीं हल हुआ। इसको हमें तो हम इसके लाइन चेक करेंगे XMP3 पे। XMP3 राइट पे देखेंगे कि हम यहाँ पर वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। XMP3 राइट पर, तो यहाँ पर भी नहीं आ रहे हैं। ये बंद हो गया, फिर दोबारा चेक करते हैं हम इसे। ठीक हो गया, यहाँ पर भी नहीं आ रहे। और यहाँ पर जो साउंड आईसी लगी हुई है तो इसके पास हम देखें, यहाँ पर वी बैट के वोल्ट आने चाहिए, यहाँ पर भी नहीं आ रहे वी बैट के वोल्ट। ठीक हो गया, तो हम इसे ही चेक करेंगे, इस लाइन को, वी बैट के वोल्ट वाली लाइन को। तो वी बैट के वोल्ट की लाइन ये आ गई हमारे पास, ठीक हो गया। ये सब बोर्ड के अंदर आ गया। और ये मेन बोर्ड है, मेन बोर्ड के ऊपर ये आ गई। तो यहाँ पर अब हम चेक करेंगे कि यहाँ पर वोल्ट है या नहीं है, ठीक है। ये लाइन है, ये लाइन यहाँ पर। तो ओके, ऊपर वी बैट पे चेक करेंगे हम, वी बैट पे। जी ये देखें वी बैट के ऊपर इसका लिंक ब्रेक है यहाँ पर, ठीक हो गया। तो हम इसे यहाँ पर जंपर देकर देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर जंपर देकर देखेंगे हम कि ये ऑन होता है या नहीं होता यहाँ पर। असल में मैंने ट्रेसिंग तो इसकी पहले कर ली थी, लेकिन कुछ टेक्नीशियन ऐसे होते हैं जिन्हें इस बारे में मालूमात नहीं है, तो उन्हें भी इसकी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो फिर मैंने कहा चले वीडियो बनाते हैं। तो ये उन टेक्नीशियन भाइयों के लिए जो इसके साउंड के प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, इस तरह ये छोटे छोटे से फॉल्ट ही फंस जाते हैं उनसे, तो उनके लिए ये वीडियो है। और आप कमेंट्स में बताइएगा कि जिसमें आप फंसते हैं, तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे उस फॉल्ट के ऊपर भी हम वीडियो एक बनाएं।
थोड़ा सा मुझे दिखाना है इधर को। ये हमने जंपर मारा है। मोबाइल हमारा ऑन हो गया है। मोबाइल ऑन हो जाए फिर हम इसे चेक करेंगे कि रिंगर के प्लस और माइनस पे वोल्टेज आते हैं नहीं आते हैं। उन्होंने देखे ये दिखाना है, उन्होंने देखे पावर आईसी भी इसकी चेंज की थी जहाँ पर पहले गया, ठीक है। उन्होंने पावर आईसी भी इसकी चेंज की, ठीक है। यहाँ पर भी इसने पॉइंट भी सोल्ड वगैरह किए उन्होंने रिंगर के। ये देखिए इस पे वोल्टेज आ रहा है, ठीक हो गया। माइनस पे प्लस पे दोनों पे वोल्टेज आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह हमारा मोबाइल क्लियर हो गया। रिंगर कहाँ पर गया इसका, रबड़ वाला पैकेट खत्म है, कुछ दे दो यार। ये देखिए हमारा रिंगर ओके हो गया। मैं आपको वॉइस सुनाने की कोशिश करता हूँ। ठीक हो गया। एक छोटे से जंपर से हमारा प्रॉब्लम जो सा था ये हल हो गया, ठीक हो गया। हमने ज़्यादा काम नहीं किया इस पे, टेस्टिंग मैंने पहले कर ली थी ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं हो, छोटी वीडियो बने, ठीक है ना, और क्या आप लोगों को देखने के लिए आसानी हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अगर आपका कोई फॉल्ट ऐसा हो जिसकी समझ ना आए तो फिर मुझे कमेंट्स में बताइएगा, इंशाल्लाह फिर मैं इसकी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।